नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं साधना हेल्थ। इस बार सर्दियों में बारिश न होने की वजह से हमको बहुत सारी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, जैसे कोल्ड, कॉफ, फीवर, फ्लू। ये सब प्रॉब्लम्स हम सबको ही अटैक कर रही हैं। तो इससे बचने के लिए कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं, अगर सर्दी हो जाए तो हमको स्वेटर, जैकेट और मफलर का सहारा लेना चाहिए। अगर हम गाड़ी चला रहे हैं तो नाक और कान को भी कवर करके रखना चाहिए, सर को भी कवर करके रखिए। और घर में हो तो ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट कीजिए। जितना आप रेस्ट करेंगे उतनी ही जल्दी आपका कोल्ड, कॉफ और फीवर चला जाएगा। कोल्ड, कॉफ और फीवर हो तो कभी भी ठंडा पानी नहीं यूज़ करना चाहिए। पीने के लिए हमेशा गर्म पानी ही यूज़ कीजिए। हल्का गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा तेज़ गर्म ही पिएंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। इसमें आप जितना गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे उतना आपके लिए बढ़िया रहेगा, कोल्ड से जल्दी छुटकारा मिलेगा। उसके बाद हम बात करते हैं कि कॉफ़ से हम कैसे बचेंगे। इसके लिए 1 चम्मच शहद लीजिए, हनी लीजिए, उसके अंदर आधा चम्मच आप अदरक का रस मिला के दोनों को मिक्स कर दीजिए। और जिसको खांसी है उसको आप चाटने के लिए देंगे तो जल्दी ही खांसी से राहत मिलेगी। अगर आपको ड्राई खांसी होती है, ड्राई कॉफ हो रहा है और आपको खांसते खांसते आपकी जान निकली जा रही है, खांसी रुक नहीं रही है, तो इसके लिए सबसे अच्छी होम रेमेडी ये है कि आप एक सूखा हुआ अनार का छिलका लीजिए, उसको मुंह में रख लीजिए, आपकी खांसी तुरंत ही बंद हो जाएगी। अगर आपके पास अनार का छिलका नहीं है तो आप बड़ी वाली किशमिश, जिसको मुनक्का कहते हैं, वो लीजिए, उसको तवे पे रख के रोस्ट कर लीजिए। उसके अंदर के सीड्स निकाल के जिसको खांसी है उसको चूसने के लिए दीजिए। 2 मिनट के अंदर वो खांसी आपकी बंद हो जाएगी। सर्दी ज़ुकाम की वजह से अगर आपको फीवर भी आ गया है और आपको बहुत ज़्यादा बॉडी एक भी हो रहा है तो आप गिलोय लीजिए, एक छोटा सा 12 इंचेस का एक पीस लीजिए, उसको आप अच्छे से पीस लीजिए और फिर उसको 1 ग्लास पानी में डालकर बॉईल कीजिए। इसको तब तक बॉईल करना है जब तक आपका जो 1 ग्लास पानी है वो हाफ ग्लास ऑफ वाटर ना रह जाए, तब तक आप इसको बॉईल कीजिए। उसके बाद इसको छान कर गरम गरम ही पी लीजिए तो ही आपको फ़ायदा मिलेगा। सर्दी अगर हो गई है तो तुलसी की चाय भी बहुत ही राहत देती है। इसके लिए 5-6 पत्ते तुलसी के लीजिए, 2-3 काले मिर्च डालिए, 1 इलायची, छोटी इलायची लीजिए। अब उसको 1 ग्लास पानी में अच्छे से बॉईल कीजिए, जब तक वो आधा ना रह जाए तब तक बॉईल करना है। उसके बाद उसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कीजिए और शुगर आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। इसको छान के पीजिए, गरम गरम ही पीजिएगा। उसके बाद आप आपको थोड़ा कवर करके रखिए, पसीना आएगा, जल्दी ही फीवर चला जाएगा और आपको सर्दी से राहत मिलेगी। अगर आप कॉफ़ से परेशान हैं तो 1 चम्मच शहद लीजिए, उसमें 2 चुटकी काली मिर्च पाउडर ऐड कीजिए और जिसको खांसी है उसको चटा दीजिए, जल्दी ही खांसी से राहत मिलेगी। सर्दी ज़ुकाम में कुछ खाने का मन नहीं करता है तो सूप पीजिए, गरम गरम सूप पीजिए, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी और एनर्जी भी मिलेगी। जितना हो सके उतना रेस्ट कीजिए, जितना आप रेस्ट करेंगे उतनी जल्दी आपको फीवर से और कोल्ड कफ से आराम मिलेगा और जल्दी ही आप ठीक हो जाएंगे। अगर आपको गले का बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया हो तो काली मिर्च के 5-6 दाने और थोड़ी सी मिश्री लीजिए, उन दोनों को आपको मुंह में डाल के चूसना है। इससे आपको खांसी में और गले की तकलीफ में बहुत राहत मिलेगी। सर्दी की वजह से अगर आपका नाक बंद हो गया है तो नाक के एग्जैक्ट नीचे, जहाँ पर नाक और फेस का जॉइंट होता है, वहाँ पर आपको इंडेक्स फिंगर के साथ प्रेशर देना है। ये प्रेशर इतना दीजिए जिससे कि आपको हल्का सा पेन फील होना शुरू हो जाए। जैसे ही आपको पेन फील होना शुरू हो जाए तो फिंगर रिलीज़ कर दीजिए। 5-6 बार इस प्रोसेस को रिपीट कीजिए, आपका नाक जल्दी ही खुल जाएगा। अगर आपको कोल्ड, कॉफ और फीवर है तो घी, तेल से बचें, चिकनी चीज़ें ना खाएं एंड कॉफ सिरप का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कीजिए। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।